हेलो गाइस, हमारे सामने इतने सारे जानवर है। देखते हैं ये क्या करते हैं। इनको एक टास्क मिला है। अभी सामने की साइड से जाना होगा इनको। भाई साहब, डायनासोर भी है, गाय भी है, एलिफेंट सब है। ओ भाई साहब, फाइंड योर डोर लिखा है। ये गया सबसे पहला जानवर। भाई साहब अपना दरवाज़ा देख रहा है ये। ओ भाई साहब, इसने कौन सा ये वाला चूज़ किया। ओ भाई, दरवाज़ा तोड़ दिया। ये गलत चला गया। भाई साहब इसको देखना, ये कैसे। ओ भाई साहब, नीचे गिरा दिया इसको। अभी टाइगर की बारी है। ये टाइगर जाने लगा है। देखते हैं टाइगर जा रहा है, कौन सा दरवाज़ा चूज करता है। भाई साहब, इसने ये दरवाज़ा तोड़ा है। ओ भाई साहब, इसका लक अच्छा है, ये अपने पार्टनर के सामने ही गया है। ये बच गया भाई साहब। अभी किसकी बारी है। अभी गोरिल्ला की बारी है। गोरिल्ला जाने लगा है। भाई साहब, कितना तेज़ भाग रहा है गोरिल्ला। भाई साहब वो गेट देख रहा है, कौन सा गेट खोलेगा। ये वाला। ओ भाई साहब, देखते हैं इसके सामने कौन आता है। भाई साहब, अबे भाई साहब, इसके सामने एलिफेंट आ गया और इसको भगा दिया। भाई साहब उड़ा दिया एलिफेंट ने। ये आ गए हिपोपोटामस। ये भाई साहब जा रहा है मोटा गेंडे की तरह भागता हुआ। तोड़ दिया दरवाज़ा भाई साहब सामने। ओ भाई साहब, गोरिल्ला आ गया, ये इसको भी भगा दिया। क्या बात है। इस अब भैंस की बारी है। ये जाने लग गए। देख रहा है कौन सा दरवाजा लेगा। ये भाई साहब ब्लास्ट वाला दरवाजा तोड़ा इसने। ओ भाई साहब, ये गलत चला गया। इसके सामने गाय आ गई, इसको भगा दिया। क्या बात है यार। ये अभी जा रही है गाय। काऊ जा रही है आगे। देखते हैं कौन सा दरवाज़ा चूज़ करती है ये भी। भाई साहब, ये 3rd नंबर दरवाजे में गई है। देखते हैं। ओ भाई साहब, इसके सामने भी गलत जानवर आ गए, इसको भी भगा दिया। अभी ये डायनासोर जाने लगा है। भाई साहब, ये दरवाज़ा तोड़ के चला गया। देखते हैं कौन सा सही है या गलत है। ओ भाई साहब, भगा दिया इसको, ये गलत था। अभी लास्ट में हाथी बचा है। देखते हैं, ये लास्ट वाला दरवाज़ा बचा है, उसमें चला गया। भाई साहब, ये बच गया, इसके सामने हाथी आ गए। भाई साहब, क्या बात है यार। तो गाइस, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना।